सौम्य आम प्रतिनिधि आम सहित सामिल अच्छा पारादीप प्रभावित होवार यथेष्ट संभावना रही पूर्वानुमान पारादीप संक्रांत में सौम्य वर्षा और पवन स्थिति कौन रही आम बर्तमान पारादीप ही अच्छु समुद्र पाखे रहीचु पाणीपाग विभाग जो भाई भाव में आकलन करुँच निहती भाव में पवन धीरे धीरे बर्तमान बढ़िबार लगी वर्षा तुह को तुह होची किंतु सबुठ गुरुत्वपूर्ण कथा होची जे सकाळ पाहांतिया आज 5:30 रु 6टा भितर बात्या पारादीप ठारू आग को जीव अर्थात उत्तर आंशिक उत्तर पश्चिम दिग को जीव एवं जो समय जीव बात्या पारादीप अंचल जो समय आग को जीव से समय पाखापाखि 140 रु घंटा प्रति बेग 185 रही बर्तमान सुधा आकलन करी 185 रहे ता किसी समय रही परवर्ती समय आपण जो कथा पचारुले जे बात्या आग को जीवा पुणी थे गोटे पछुआ पवन आसी थाए आम से कथा पाणीपाग विभाग जो वैज्ञानिक अच्छा पचारूँ कहवा कथा जे से समय गोटे घूर्णी बलय से सृष्टि होब एवं से जो पवन तैयारी कर से पवन निहाती भाव में 185 टू टपी जापे एवं से ही समय ही गछ जो घर गुड़िक नष्ट हम आपको से विजुआल देखा चाहिए जे क्यों भाव में गछ गुड़ी को आप देखो वर्षा को वर्षा माड़ हो वर्षा हो देखो पवन रेग केमती रही आप गछ गुड़ी को देखिले जापर गछ गुड़ी बर्तमान एत जोर हलिबार लगी बर्तमान गोटे बहुत धीरे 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 भयंकर रूप नौ बर्तमान पारादीप यही बात्या प्रभाव धीरे धीरे विस्तार होबार लगी कैमेरा पर्सन विकास को कहबी से चित्र देखेबे जे क्यों भाव में बर्तमान पारादीप पवन एत जोर होची जे गछ गुड़ी बर्तमान उल्टी पड़ते आप देखो गछ केमती बर्तमान गोटे पट को अणाई पड़ुंट तेणु निहती भाव में जो समय बात्या जो पारादीप क्रॉस कर से समय निहती भाव में 185 पवन देखा सहित वर्षा भी रही पारादीप स्थिति धीरे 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 आग को अधिक प्रभाव पड़ार अनुमान करा जो स्थिति गुड़िक वर्तमान समय देखा